वेलकम डे फ्रेंड। हम आज एक बाग में मौजूद हैं। यहाँ हम आपको बागात दिखाएंगे, साथ खूबसूरत पौधे, मौसम बहार, आम पे बूर। यहाँ पे देखें आम पे बूर लगा हुआ है। तो दोस्तों यहाँ पे आम की नई शाखें, नए खूबसूरत पत्ते, जामुनी कलर के पत्ते निकल रहे हैं नए। तो यहाँ पे खूबसूरत पौधे माल्टे के, हर तरह से दोस्तों हरियाली नज़र आ रही है। यहाँ पे नई शाखें, ये बकैन का पौधा है जी हाँ। तो यहाँ पे देखें सामने खूबसूरत घास, माल्टे लगे हुए दोस्तों। खाल पे पानी बह रहा है, साथ प्यारे प्यारे पौधे लगे हुए हैं आम के, नई शाखें। ये दूसरा पौधा सामने, दो पौधे इधर सामने लगे हुए हैं। बागात सामने दोस्तों टूबल चल रही है। टूबल आपको दिखाते हैं टूबल कैसी जा रही है। ये यहाँ पे देखिए सामने आपको टूबल शायद नजर आ रही है।